auscultation sites for different area of heart। अब हम इसमें डिस्कस करेंगे कि हम जब हमें कौन सा एरिया है, हमें कहाँ अस्कल्टेट करेंगे तो कौन सा पॉइंट मिलेगा। तो एक निमोनिक है APETMG TMG। A फॉर एओर्टिक वॉल्व। एओर्टिक वॉल्व हमें मिलेगा सेकेंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस, सेकेंड राइट इंटरकोस्टल स्पेस और राइट स्टर्नल बॉर्डर पे, स्टर्नल बॉर्डर। मैंने इंटरकोस्टल स्पेस को शॉर्ट में ICS लिख दिया है। दूसरा P फॉर पल्मोनिक वॉल्व एरिया। पल्मोनिक वॉल्व एरिया, पल्मोनिक वॉल्व एरिया हमें मिलेगा सेकेंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस, सेकेंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस और लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर, स्टर्नल बॉर्डर पे। फिर इप्स पॉइंट होता है, इप्स पॉइंट हमें मिलेगा थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, थर्ड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर, स्टर्नल बॉर्डर। फोर्थ है ट्राइकस्पिड एरिया, ट्राइकस्पिड एरिया जो कि राइट साइड में होता है, राइट एट्रियम साइड, राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल के बीच का वॉल्व होता है। ये हमें मिलेगा फोर्थ लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस और लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर। मिट्रल वॉल्व या बाइकस्पिड वॉल्व इसको कहते हैं। मिट्रल वॉल्व या बाइकस्पिड वॉल्व जो कि हमें लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में मिलता है, जिसमें बाइकस्प होते हैं।